किसान रोज अपने खेत से आम तोड़ता था, लेकिन एक दिन उसे लगा कि कोई आम चुरा रहा है। उसने झोपड़ी में छिपकर निगरानी की। तभी एक तोता आया और आम लेकर उड़ गया। किसान हैरान था और उसका पीछा करने लगा। वो देखता है कि तोता आम एक टूटी झोपड़ी में जमा कर रहा है। किसान समझ गया कि तोता माँ बनने वाला है। एक दिन तेज बारिश में झोपड़ी बहने लगी। किसान दौड़ा और भीगे हुए तोते को बचा लाया। अब तोता किसान की झोपड़ी में रहने लगा। कुछ दिनों बाद अंडों से नन्हे तोते निकले। किसान उन्हें देखकर भावुक हो गया और मुस्कुरा दिया।